अरे भाई रुको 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 रुको, क्या बवाल चीज है भाई, ये बवाल है CBR 650R। ये है CBR 650R जो है 2022 का मॉडल, जो चला है सिर्फ और सिर्फ 18,000 किलोमीटर, जिसमें लगा है फुल सिस्टम मार्क का एग्जॉस्ट। हमारे पास स्टॉक भी अवेलेबल है। चेक द साउंड। जैसे कि आपको पता ही है गाड़ी के लिए आना कहाँ है, एक साइड शिवड़ी, एक साइड कोटगिन, बीच में हमारी शॉप द मुंबई बाइक शॉप।